हेलो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब कीजिए सोवाइपर चैनल को और बेल आइकन दबाइए ताकि हमारी आने वाली और वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। दोस्तों, भारतीय रेल एशिया का सबसे बड़ा तथा विश्व का चौथा सबसे बड़ा रेल नेटवर्क है और भारत में कई तरह की ट्रेनें चलती है। ये आपको तो पता ही होगा, लेकिन किस ट्रेन की सबसे ज़्यादा प्राथमिकता होती है, यानी कि प्रायोरिटी, जो कि शायद ही कम लोग जानते होंगे। इसलिए आज मैं आपको भारत की ऐसी ट्रेनों के बारे में बता रहा हूँ जिनको सबसे ज़्यादा प्राथमिकता दी जाती है। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं विदाउट एनी टाइम लॉस। दोस्तों, मेरा नाम है अंकित और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल सोवाइपर में। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो अगर बात करें सबसे पहले जिसे भारतीय रेलवे में फर्स्ट प्रायोरिटी मिलती है, तो उस ट्रेन का नाम है राजधानी एक्सप्रेस। जी हाँ, राजधानी एक्सप्रेस भारतीय रेल की एक पैसेंजर रेल सेवा है जो भारत की राजधानी दिल्ली को देश के विभिन्न राज्यों से जोड़ती है। आपको पता है भारतीय रेलवे नेटवर्क पर राजधानी एक्सप्रेस को टॉप प्राथमिकता दी जाती है। तो चलिए जो दूसरे नंबर पर उस ट्रेन पर दूसरे नंबर पर है शताब्दी एक्सप्रेस। शताब्दी एक्सप्रेस तेज चलने वाली सवारी गाड़ियों की एक सीरीज है जिसका ऑपरेशन भारतीय रेल करती है, जो भारत के बड़े, महत्वपूर्ण और कमर्शियल सिटीज को आपस में जोड़ती है। शताब्दी एक्सप्रेस का परिचालन दिन के समय होता है जब ये अपने प्राइम लोकेशन और डेस्टिनेशन की यात्रा एक दिन में ही पूरी कर लेती है। राजधानी एक्सप्रेस के बाद शताब्दी एक्सप्रेस को ही टॉप ए यानी टॉप 1 की प्राथमिकता दी जाती है। दोस्तों, नंबर 3 पर है दुरंतो एक्सप्रेस। आपको शायद ही पता होगा, दुरंतो एक्सप्रेस भारतीय रेलवे की लंबी दूरी की गाड़ियों का एक कैटेगरी है और इन गाड़ियों की स्पेशलिटी यह है कि टेक्निकल ब्रेक्स को छोड़कर यह सोर्स टू डेस्टिनेशन तक का सफर बिना रुके यानी कंटिन्यूसली तय करती है और सभी दुरंतो एक्सप्रेस गाड़ियों को आसानी से उनके एक्स्ट्राऑर्डिनरी येलो ग्रीन पैसेंजर कोचेस द्वारा पहचाना जा सकता है। कई दुरंतो एक्सप्रेस भारत के महानगरों और मेजर सिटीज कैपिटल के बीच संचालित होती है और अधिकतर समय किन्हीं दो शहरों के बीच दुरंतो एक्सप्रेस गाड़ियां सबसे तेज ट्रांसपोर्टेशन उपलब्ध कराती है। हालांकि यह जरूरी नहीं है कि यह तथ्य सभी सेवाओं के लिए सच हो। और आपको ये भी बता दूं, यह ट्रेनें राजधानी और शताब्दी एक्सप्रेस से ज़्यादा तेज होती है। तो नंबर 4 पर है तेजस एक्सप्रेस। तेजस एक्सप्रेस मॉडर्न सुविधाओं वाली देश की पहली हाई स्पीड ट्रेन है और इसकी मैक्सिमम स्पीड 160 किलोमीटर की रहती है। दोस्तों, पहली तेजस एक्सप्रेस ट्रेन मुंबई और गोवा के बीच 22 मई को स्टार्ट हुई थी। तेजस ट्रेन के कोचों में टी कॉफी वेंडिंग मशीनों के अलावा हर सीट पर LED स्क्रीन और वाईफाई, CCTV कैमरे और GPS बेस्ड नोटिफिकेशन डिस्प्ले की सुविधा है। यह देश की पहली ट्रेन है जिसके सभी कोच में ऑटोमेटिक डोर क्लोजिंग के साथ ही सेफ गैंगवे है, मतलब कि कॉरिडोर्स बिटवीन कोच हैं। तो दोस्तों, हम बढ़ते हैं नंबर 5 पर, गरीब रथ एक्सप्रेस। गरीब रथ एक्सप्रेस भारतीय रेल द्वारा चलाई हुई एक प्रकार की कम किराए वाली वातानुकूलित यानी AC ट्रेन है। इनका उद्देश्य यह है कि कम एक्सपेंस करने वाले लोग भी एयर कंडीशन ट्रेन का लाभ उठा सके। इस ट्रेन का किराया अन्य ट्रेनों के एयर कंडीशनिंग क्लास से 2/3 से भी कम होता है। दोस्तों, गरीब रथ में बैठने के लिए 3 टियर में 78 सीटें होती है और गरीब रथ ट्रेनों की मैक्सिमम स्पीड नियर अबाउट 130 किलोमीटर पर आवर होती है। नंबर 6 पे है डबल डेकर एक्सप्रेस। इसको हम नंबर 6 पर रखते हैं। दोस्तों, डबल डेकर एक्सप्रेस पूरी तरह से एयर कंडीशन 2 फ्लोर्स एक्सप्रेस ट्रेन होती है और उनके पास उच्च प्राथमिकता है और उन्हें भारत में फास्ट ट्रेनों में माना जाता है। हावड़ा धनबाद डबल डेकर एक्सप्रेस भारतीय रेलवे की पहली सुपरफास्ट डबल डेकर ट्रेन थी जो धनबाद को कोलकाता से जोड़ती है। जन शताब्दी एक्सप्रेस। दोस्तों, नंबर 7 पे हम रखते हैं जन शताब्दी एक्सप्रेस को। जन शताब्दी एक्सप्रेस शताब्दी एक्सप्रेस की तुलना में अधिक किफायती है, जिसमें AC और नॉन AC दोनों तरह के कोच होते हैं। जन शब्द आम लोगों को दर्शाता है। तो ये तो अगर दोस्तों 7 हाई प्रायोरिटी वाली ट्रेन्स और 3 ट्रेन्स है जिनके बारे में आगे बताते हैं। तो चलिए नंबर 8 पे है
जिस पर अक्सर हम सभी सफ़र हर टाइम करते रहते, जो हम सबको कम किराए में बहुत दूर ले जाती है यार, बहुत दूर, जिससे मैं तो जाता ही हूँ और आप भी जाते हैं। हर कोई बड़े स्टेशन से दूसरे छोटे स्टेशन जाना तो इन्हीं ट्रेन से जाना पड़ता। सुपरफास्ट एक्सप्रेस, जी हाँ, सुपरफास्ट ट्रेन अपनी एवरेज स्पीड 55 किलोमीटर प्रति आवर यानी पर आवर या इससे अधिक स्पीड के साथ चलती है और ये ट्रेनें छोटे स्टेशन और हॉल्ट्स पर नहीं रुकती हैं। इस प्रकार की सभी ट्रेनें सुपरफास्ट ट्रेनों की कैटेगरी में आती है। 2015 तक सुपरफास्ट ट्रेनों की 450 जोड़े यानी डबल भारतीय रेलवे पर दौड़ रहे थे और आगे भी चलती रहेंगी। नंबर 9 पे एक्सप्रेस या मेल ट्रेन। दोस्तों, इस प्रकार की ट्रेन में सफ़र करने का कुछ मज़ा ही अलग होता है। इन प्रकार की ट्रेन छोटे से स्टेशन को छोड़ के सब स्टेशन पर रुकती है। भारत में एक्सप्रेस मेल ट्रेन 50 किलोमीटर पर आवर की एवरेज स्पीड से चलती है, जिसमें अधिकतम संख्या में स्टॉप है। इन गाड़ियों में अंत्योदय एक्सप्रेस भी आती है। 10वें नंबर पे है उपनगरीय ट्रेन यानी सब अर्बन ट्रेन, जो बड़े बड़े मेट्रोपॉलिटन यानी बहुत बड़ी बड़ी सिटियाँ रहती हैं उनमें चलती है ऐसी ट्रेनें। अगर देखा जाए मुंबई, कोलकाता, चेन्नई और दिल्ली में ऐसी ट्रेनें चलती हैं। जी हाँ फ्रेंड, तो फ्रेंड्स, वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को, जी हाँ, चैनल पर नए हैं या वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, उससे क्या होगा, हमारी जो आने वाली वीडियोस, जो फ्रेश वीडियोस आएंगी ऐसे इसी टॉपिक पे या और कोई टॉपिक पे वीडियो आएंगी तो सबसे पहले आपको देखने को मिलेंगी। तो दोस्तों, उसके लिए क्या करना होगा, आपको सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना होगा। बेल आइकन दबाओगे तो उससे आने वाली हर वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेंगी और आप वीडियो का मज़ा लेते रहेंगे। तो दोस्तों, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए आपका अपना चैनल स्वाइपर।